So this is the last lesson that I'm starting with all of you, finally, and we'll be coming to the end of our portion for this academic year, right? तुम लोगों का timetable I think आया लग रहा है. Has everyone received it? Have you received the timetable? I got an update today something, but I've not gone through that in detail. And because of the circumstances, I think things are still very uncertain ki online, offline, kaise hoga, kya hoga karke. Right? So let us see. Okay. Yes, everyone, come on the video. So Pranav, good to see you again after a long time. Also, what about others? This is the last lesson. Come on, let us have an interaction. Pura saal online beat gaya, portion khatam ho jayega abhi. I guess this lesson will not take more than 3 terms latest at the most, depending upon the discussion that we do, right? Okay, so finally we are at the last lesson of this textbook, that is disaster management. So we are ending our academic year with a disaster. Okay, not literally, I hope. Right? Okay, so before we come to this topic, and the topic you can understand ke itna relevant or itna timely bhi hai, because in India mein recently bahut bada disaster hua hai. That day we had a small conversation in the group also, right? Which disaster I'm talking about? COVID-19. नहीं, वो तो हुआ ही है, वो तो बहुत बड़ा डिजास्टर है और वो खत्म भी नहीं हुआ, चल रहा है. So there is another disaster among this disaster. उत्तराखंड वाला disaster. एक ओके फ्लड. Actually, yes, and वो बहुत बड़ा disaster. Blood flow भी. Which one? Dam break हो गया. हाँ, blood flow. Yes, correct. तो अभी व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट दिस डिजास्टर्स जो हम लोग इतना सुनने को आ रहे हैं, व्हाट डू यू हाउ डू यू डिफाइन अ डिजास्टर देन, या हाउ डू यू एक्सप्लेन द डिजास्टर इन योर ओन वर्ड्स, गिव योर ओन मीनिंग्स अबाउट इट. क्या बोलेंगे डिजास्टर के बारे में, बोलो. इवेंट दैट कॉजेस डिस्ट्रक्शन. ओके, सिंपलेस्ट टर्म्स में अगर बोला जाए तो एनी सच इवेंट और अ फेनोमेनन और एन अकरेंस दैट लीड्स टू डिस्ट्रक्शन. एंड जब हम डिस्ट्रक्शन बोलते हैं तो वी आर टॉकिंग अबाउट लाइफ एंड प्रॉपर्टी बोथ. ओके, सो व्हेनेवर देयर इज एनी डिजास्टर दैट टेक्स प्लेस, देयर इज अ ह्यूज लॉस ऑफ लाइफ एज वेल एज इंफ्रास्ट्रक्चर. सो नाउडेज वी आर सीइंग दैट देयर आर टू मेनी डिजास्टर्स दैट आर अकरिंग इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, एंड ज्यादा अपने कंट्री में भी होने लगा. सो डू यू थिंक ऑल द डिजास्टर्स आर ओनली नेचुरल, देयर कैन बी मैन मेड डिजास्टर्स ऑल्सो. वॉट अबाउट दिस COVID-19, इज इट नेचुरल और मैन मेड? सर दोनों भी है. दोनों भी है, वेरी गुड. स्नेहा, व्हाट इज योर आंसर? COVID-19 पैंडेमिक दोनों भी है. दोनों भी हैं. ओके, व्हाई डू यू फील मैनमेड है? व्हाई डू यू फील कि दोनों हैं, नेचुरल मैनमेड दोनों? सर न्यूज़ में दिखाते हैं, प्रूव नहीं हुआ ना. प्रूव नहीं हुआ. ओके ओके हां ओके. सी COVID-19 के बारे में जब हम बोलते हैं, द एक्चुअल नेम ऑफ द वायरस इज, अभी जो वायरस हुआ है उसको COVID-19 नाम दिया, SARS-CoV-19 करके नाम दिया, बट दैट इज एक्चुअली अ ग्रुप ऑफ कोरोना वायरसेस. ओके, तो कोरोना वायरस जो है वो पहले से ही था, इट इज नॉट अ न्यू वायरस, बट दैट सेम ओल्ड वायरस गॉट म्यूटेटेड, एंड वो म्यूटेशन के वजह से जो स्प्रेड हुआ, इन्फेक्शन करने लगा, बीमारी फैलाया, दैट वॉज द एक्चुअल प्रॉब्लम. ओके, सो जो म्यूटेशन हुआ है, इट इज सेड कि man-made can be the reason behind it. And how man can be the reason? Because we are causing something called climate change.
we are changing the natural ecosystems of the world. And for the past few decades, all of you are aware ki environment, climate mein kya changes ho rahe hain. Especially simplest words mein agar bola jaye to the amount of pollution that we are increasing. To jo air pollution hai wo itna zyada badhne laga hai. And there are many reasons for it. Correct? Industrialization, transportation, agriculture, combustion of fossil fuels. So many reasons are there because of which. These are all man-made reasons. Okay? Most of which could have been avoided. Uske wajah se pollution badh gaya. That pollution has led to a change or increase in the temperature of the earth. Average temperature of the earth. So, abhi past 2-3 decades mein aisa bola gaya hai ki average temperature of the earth has increased to about 1.5 degree Celsius. And temperature of the earth increasing by 1.5 is actually a big increase. And iska direct effect hua jo abhi humne Uttarakhand disaster ke bare mein bola, which was very well predicted by environmentalists long time back. उत्तराखंड वाले डिजास्टर में जो अभी लास्ट संडे को हुआ था उसमें क्या हुआ था कि देयर वाज अ ग्लेशियर दैट बर्स्ट इट ब्रोक ऑफ एंड बिकॉज ऑफ विच इट गॉट एडेड टू द रिवर एंड देयर वाज अ ह्यूज फ्लो ऑफ वाटर दैट वाज द एक्चुअल डिजास्टर बोलो बहुत पहले मैंने सुना था कि चाइना का कोई एक ग्लेशियर है उसके पास कुछ रेडियो एक्टिव मिनरल फाइंड होंगे ऐसा फाइंड हुआ था इसलिए वो माइनिंग एक्टिविटीज कैरी आउट कर रहे हैं उससे भी ग्लेशियर ब्रेक हो सकते हैं रेडिएशन कैन लीड टू स्लो ब्रेकेज ऑफ द ग्लेशियर्स एंड एस्पेशली व्हेन इट इज चाइना वी कैन नॉट ट्रस्ट एनीथिंग करेक्ट दैट इज द अदर बिग प्रॉब्लम तो वो एक अलग स्टोरी हो जाते हैं वो एक अलग डिजास्टर ही बन जाते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो कीप इट असाइड फॉर नाउ बट अभी जो मैं ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के बारे में बता रहा हूँ दैट हैज गॉट अ डायरेक्ट कोरिलेशन विद दिस एंड एस्पेशली व्हेन इट कम्स टू आवर कंट्री सबसे बड़ा जो अपने लिए एक व्हाट यू कैन से अ प्राइज और अ गिफ्ट दैट इज गिवन टू अस दैट इज अवर हिमालयस वी हैव द वेरी ह्यूज हिमालयन रेंजेस कवरिंग द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द कंट्री एंड अपने कंट्री में कंसिडरिंग द स्टेट्स लाइक उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश we are having more than 1500 to 2000 glaciers jo apne hi country mein and the unfortunate thing is that we ourselves are not aware about it to wahan par kya ho gaya we have seen no dam break ho gaya bol rahe hain and abhi bhi predicted hai kaam chal raha hai rescue work so called jo chal rahe hai so there are very less chances that anybody will be found alive now right but wo dam kyun wahan pe break ho gaya because the dam was being constructed at a wrong place The permission given to the bank was itself a wrong thing to happen. Okay, Chamoli district करके बताया गया था, and that is actually a part of a biosphere reserve. हमने environment management में देखा था in situ conservation, if you remember, है ना? तो उसमें national park, wildlife sanctuary, biosphere reserve ऐसे करके हमने mention किया था. So that area comes under a biosphere reserve जिसका नाम है Nanda Devi Biosphere Reserve. In that biosphere reserve, now when it is a biosphere reserve, which is a so-called protected area, demarcated by the government, so ideally there should not be any such major construction work inside the buffer zone. But वहाँ पे क्या हो रहा था? Hydel power project चल रहा था. So that permission being given was itself a wrong thing. The local people over there, they were opposing it, but nobody paid heed to it. वहां के सेंसिटिव इकोसिस्टम में इफ द बिग बिग रॉक्स एंड स्टोन्स वर बीइंग जस्ट ब्रोकन बाय ब्लास्टिंग एंड ऑल सो दिस डिजास्टर वाज बाउंड टू हैपन एंड अल्टीमेटली द सेम थिंग हैपेंड एंड इसके पहले कुछ साल पहले 2013 में जो हुआ था दैट आल्सो यू मस्ट बी अवेयर 2013 में उत्तराखंड में जो हुआ था व्हाट वाज द रीजन क्या हो गया था 2013 में क्लाउड बर्स्ट वाला इट वाज अ क्लाउड बर्स्ट एंड अ लैंडस्लाइड वेरी ह्यूज लैंडस्लाइड वो इससे भी बड़ा डिजास्टर था थाउजेंड्स ऑफ पीपल जस्ट सिंपली गॉट वॉश पूरा पूरा गांव बह के निकल गया एंड टिल डेट देयर वर नो मेनी बॉडीज व्हिच आर नॉट येट फाउंड पता नहीं कहाँ पहाड़ों में गए नथिंग अवेलेबल सो सच इवेंट्स हैपन समटाइम्स मैन इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर इट इट्स अ नेचुरल इवेंट जैसे अर्थक्वेक अगर होते
सो नो ह्यूमन बींग गोज एंड शेक्स द अर्थ ओवर देयर, करेक्ट, बट अर्थक्वेक होता है, नेचुरल रीजन है. बट द ओनली थिंग इज दैट ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इवोल्यूशन, जैसे हमने देखा, मैन हैज बीन गिवन दैट ब्रेन टू अंडरस्टैंड अबाउट डिजास्टर्स. सो मोस्ट ऑफ द डिजास्टर्स वी कैनॉट प्रिवेंट, बट वी कैन हैव सम प्रेडिक्शन कि ऐसा डिजास्टर कहीं पे हो सकता है. जैसे कहीं पे साइक्लोन्स होते हैं, तो साइक्लोन्स अगर होता है तो मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट इज एबल टू प्रेडिक्ट कि पर्टिकुलर एरिया में पर्टिकुलर डे में साइक्लोनिक कंडीशन हो सकता है. सो व्हेन वन इज एबल टू प्रेडिक्ट अबाउट इट अ फ्यू डेज बैक, सो देर आर चांसेस दैट वन कैन प्रिवेंट डैमेज टू लाइफ एंड प्रॉपर्टी टू अ लार्ज एक्सटेंट. वहां के लोगों को डिस्प्लेस कर देते हैं कि यहाँ साइक्लोन आने वाले, फिशरमैन को बोल देते हैं कि समुद्र में मत जाओ. सो बिकॉज ऑफ दैट प्रिवेंटिव मेजर वी आर एबल टू सेव द लाइफ ऑफ सो मेनी पीपल, बट दिस इज पॉसिबल ओनली फॉर सम इवेंट्स, सम डिजास्टर्स. तो अल्टीमेटली व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट डिजास्टर, उसका डेफिनेशन क्या आएगा, द सडन इवेंट दैट लीड्स टू ह्यूज लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी. That is how you can define a disaster. And this is the definition which is given by United Nations. Okay, international organization hai. Okay, and what disaster? Because in a disaster ek aisa cheez hai which can happen, any disaster can happen in any part of the world at any time. Bol ke nahi aata wo. Correct? So that is why international level pe disaster management ke baare mein discussion hota hai. Okay, what kind of research or what kind of measures can be taken by which we can save the life of as many people as possible during the event of a disaster. Okay, so that is why the word is sudden. Earthquake aayega, suddenly aayega. Okay, cloud burst, landslide, volcanic eruption, these all happen suddenly. Only to some extent one can predict it. That is the reason there is a huge loss of life and property. So here in this lesson, we have to understand first of all, okay, what is a disaster, what are its types, what are the effects of the disaster whenever it takes place, okay? And then the second part of the lesson will be about disaster management. Okay, when you understand, okay, what is a disaster, what are the different types of disaster, how do you manage the same? Manage in the sense, okay, wherever possible, can you prevent, okay? Can you protect the people? Can you save the life and property? And even if there is a loss and all, then how do you carry out the rescue work? How the medical aid is provided? Okay, whom to approach so that the life comes back to normal again? So many things are there to be understood about it. Correct? So, bahut sare logon ka yahan pe role aate hain. Right? And there is a very interesting part called mock drill. Mock drill means like one should be prepared. कि अचानक से कहीं पर भी अगर कोई डिजास्टर हो गया तो इन दैट सिचुएशन व्हाट आर द थिंग्स दैट यू शुड डू एंड व्हाट आर द थिंग्स दैट यू शुड नॉट डू. आज के जमाने में सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम हो जाता है, वी टेंड टू पैनिक, एंड पैनिक करने के वजह से वी जनरली एग्जैजरेट, है कि नहीं, कि डिजास्टर हुआ इतना सा रहेगा, बताएंगे इतना सारा, एंड स्पेशली व्हेन देयर आर कम्युनिकेशन मीडिया लाइक व्हाट्सएप एंड ऑल. ओके, बीच में रिसेंटली हुआ था, एक दो साल पहले बहुत बारिश का टाइम था बॉम्बे में. देर वर, बॉम्बे में तो फ्लड्स होते ही रहते हैं, सो देर वर टू मेनी फ्लड्स एंड ऑल विच टुक प्लेस, ट्रेन्स रुक गए, ऐसा सब हुआ था नॉर्मली. बट व्हाट्सएप में मैसेज जा रहा था कि कोई मेट्रो स्टेशन गिर गया, विच वॉज टोटली फॉल्स. तो ऑल दिस थिंग्स शुड बी अवॉइडेड बिकॉज इट्स अननेसेसरी स्प्रेड्स मोर प्रॉब्लम. ओके, इट क्रिएट्स प्रेशर ऑन द रिसोर्सेज, वो सब अवॉइड करना चाहिए, अफवाह नहीं फैलाना चाहिए डिजास्टर के टाइम पे. करेक्ट, सो ऑल दिस डिस्कशन बिकम्स इम्पॉर्टेंट. सो डिड यू अंडरस्टैंड कि व्हाई दिस लेसन इज इंक्लूडेड इन द सिलेबस एंड व्हाई इट इज नेसेसरी टू लर्न अबाउट इट, है कि नहीं, राइट? बिकॉज वी आर एक्सपोज टू द एनवायरमेंट एट एनी गिवन टाइम. फॉर्चुनेटली थिंग्स आर नॉर्मल राइट नाउ, नॉर्मल इन द सेंस एटलीस्ट अपने घर के अंदर तो हम सेफ है. करेक्ट, वी आर इन द मिडल ऑफ अ डिजास्टर, नो डाउट, राइट? बट अपने घर के अंदर हम सेफ हैं, वी आर अवेयर अबाउट द प्रिकॉशंस दैट वन कैन टेक टू प्रोटेक्ट अवर सेल्व्स. बट देन व्हाट अबाउट अदर डिजास्टर्स? सो दैट कैन हैपन एनी टाइम. सो इन सच एन इवेंट, ओके, देर आर केसेस वेयर इट हैज हैपेंड दैट पीपल हैव शोन द प्रेजेंस ऑफ माइंड एंड बिकॉज ऑफ दैट मेनी पीपल्स लाइफ हैज बीन सेव्ड.
दो तीन दिन पहले का बात है, पेपर में आया था रिगार्डिंग दिस सेम उत्तराखंड डिजास्टर जो हैपेंड, मेनी पीपल हैव बीन वॉश्ड अवे, अभी तक नंबर भी नहीं पता चला एंड मिसिंग है, बॉडीज भी नहीं मिला हुआ है, करेक्ट? बट देर वॉज वन रिपोर्ट विच केम वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी इमोशनली टचिंग सीन ऑल्सो. वो जो हैडल पर प्रोजेक्ट था जहाँ पे वो पानी बह के आ गया एंड लोग फंस गए मर गए, देर वॉज वन पर्सन हु वॉज वर्किंग ओवर देयर, ही वॉज गिवन द पोस्ट ऑफ एन इलेक्ट्रिशियन. ओके, ही वॉज अ लोकलाइट. वहाँ पे जो गांव था जहाँ पे हुआ, दैट वॉज द नेम ऑफ अ विलेज कॉल्ड रेनी, रेनी नाम का विलेज था जहाँ पे ये हुआ इवेंट. तो दैट पर्सन हु वॉज अ इलेक्ट्रिशियन अपॉइंटेड ओवर देयर, ही वॉज वर्किंग, बट ही बिलोंग टू अ विलेज विच वॉज स्लाइटली अबव दैट विलेज. उसी गांव उसी जगह पे और ऊंचाई पे एक विलेज था, वहां को बिलोंग करता था. तो काम करने के लिए ही हैड कम डाउन टू दैट डैम साइट. तो वहां पर क्या हो गया कि ही वॉज वर्किंग विथ मेनी अदर पीपल एंड दिस पर्सन मदर हु वॉज एट होम इन द विलेज देयर, वहां गांव में ही उन्होंने देख लिया कि अचानक दैट रिवर धौली गंगा सडनली एकदम बर्स्ट होके निकल रहा है करके. तो शी सॉ दैट, ओके, एंड शी इमीडिएटली कॉल्ड अप दिस पर्सन हु वॉज डाउन देयर कि रिवर में कुछ तो प्रॉब्लम दिख रहा है, इमीडिएटली मूव फ्रॉम दैट प्लेस. तो पहले अचानक से ऐसा फोन कॉल सुन के ही कुड नॉट बिलीव कि ऐसा कुछ हुआ है करके. नोबडी विल बिलीव ना कि शांत है सब कुछ बराबर चला, अचानक से समबडी इज कॉलिंग एंड टेलिंग. बट देन शी इंसिस्टेड कि कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है रिवर में, प्लीज मूव फ्रॉम दैट साइट. तो ही एंड 25 अदर पीपल वर्किंग विथ हिम इमीडिएटली भाग के साइड में कहीं छुप गए एंड देन विद इन मिनट्स द रिवर केम एंड द इंसिडेंट हैपेंड. सो बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ माइंड ऑफ दैट मदर, around 25 people their lives were saved. Imagine. ये पेपर में आर्टिकल में आया रिपोर्ट, जस्ट टेक अ लुक 2-3 डेज बैक. सो ड्यूरिंग द इवेंट ऑफ अ डिजास्टर, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, इट मे हैव बीन पॉसिबल दैट ये इंसिडेंट नहीं होता when that mother saw कि ऐसा ऐसा रिवर का हुआ है करके, chances was there, but at least she had the presence of mind to inform. And that's why her own son and many other people were saved because of that. Imagine mentally unko kaisa lag raha hoga. Ek phone call ke wajah se bach gaye wo log. Right? So during many such disasters, if you read across the newspapers and all, ki kabhi jaise building gir jate hain, hai na? To building girne ke pehle kaise wo aisa shake hota hai, earthquake jaisa malum padta hai, ya diwaron mein cracks aa jate hain. So just looking at that, it has been reported that many people immediately started running out and many people they started telling the others also ki bas niklo yahan se, building mein kuch problem lag raha hai. So they just rush out and the building falls behind them. That is called presence of mind. So that's why one has to be alert, right? Kaise time pe khud ka to jaan bachana hi hai, as far as possible think about others also. This is the testing time, hai na? So here, first of all, talking about disasters, classifying them into two different categories, okay, natural disasters and man-made disasters. Okay, now most of the natural disasters have indirectly been man-made also. Jaise cyclones hote. What is a cyclone? Cyclone kya hote? Fast moving of air from high pressure belt to low pressure belt. Yeah. So यहाँ पे air से भी better word होगा wind. That is the difference between air and wind. है ना? Air मतलब it is always there around us. Right now we are having air, that why we are breathing and surviving. है ना? Wind मतलब when it moves. So अभी जैसे slow हवा चलता है तो उसको breeze बोलते हैं. And then air can move at different speeds also. According to the speed, we give it a name. Okay, wind is a bada storm ho sakta hai. Then you can say gale. Okay, phir cyclone, hurricane, tornado. Aise alag alag naam hote. So they're nothing but different winds moving at different speeds. So India mein sabse jyada cyclonic storm. Cyclones mostly coastal areas mein hote. Because that is where the pressure is different and it makes a landfall at the land itself. So India mein most of the cyclone prone areas are in the eastern part of our country, Bengal and Orissa.
आंध्र प्रदेश ऑल्सो, ये तीन एरिया है जहाँ पे साइक्लोन ज्यादा प्रोन है. बट नाउ डेज बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज एंड ऑल वॉट इज हैपनिंग, देर आर मोर साइक्लोनिक कंडीशन इन द ईस्टर्न पार्ट एज वेल एज इन द वेस्टर्न पार्ट ऑफ द कंट्री. जैसे गुजरात महाराष्ट्र में भी साइक्लोन आ चुके हैं, तो फ्रीक्वेंसीज हैव इंक्रीज्ड. तो अभी साइक्लोन्स के मामले में अगर बोला जाए, दैट इज नो डाउट अ नेचुरल फेनोमेनन, बट समवेयर मैन इज ऑल्सो कनेक्टेड टू इट बिकॉज ऑफ द ग्लोबल वार्मिंग. अभी जैसे हाई प्रेशर टू लो प्रेशर यू सेड, तो वो डिफरेंस इन द प्रेशर जो हम क्रिएट कर रहे हैं, दैट इज बिकॉज ऑफ द क्लाइमेटिक चेंज. ओके, तो पानी के ऊपर का जो हवा है जब वो गर्म हो जाए तो वो साइक्लोनिक स्टॉर्म डिप्रेशन जैसा फॉर्म होता है. So that is what the meteorological department tries to predict. So we are having technology with us. जहाँ पे cyclonic storm अगर बनने को start होगा तो we can predict that कि so and so region में cyclone होने के chances है. So to a large extent we are able to prevent the damage caused by cyclone. Okay. Similarly earthquake which happened in Gujarat and Latur. है ना, 26 जनवरी को भुज में earthquake हुआ था. So that was a sudden occurrence and it was a huge loss. That is a completely natural phenomenon, right? Nepal mein earthquake hua tha, that was again a big loss, you know? Then you can say natural disasters mein dusra kya example aayega? Yahan pe cyclone aur earthquakes ke bare mein batayega. Which other example? Sir, volcano. Volcano, correct. Any other? Tsunami. Tsunami, very good, yes. What is a volcano? Sir, वो mountain में से lava निकलता है. Yes, mountain के बीच में से lava निकलता है. So does it come out from any mountain? Do you think there can be a volcanic eruption in Mumbai? No, sir. Why? So volcano कौन से mountains में होते हैं? Like how do we predict that a particular mountain is having volcanic condition? Usme activities ko study kiya jata hai. The thing which you said right now, lava. Lava is nothing but hot molten rock jo zameen ke andar se aate hai. So there are certain sites on the earth's surface, certain places जहां पर ये जियोथर्मल एनर्जी जो है ये बहुत ज्यादा है. बिकॉज ऑफ दिस जियोथर्मल एनर्जी द मोल्टन रॉक्स टेंड टू कम आउट व्हेन अ हाई प्रेशर इज क्रिएटेड, दैट लीड्स टू अ वोल्केनो. अब भी रिसेंटली एक वोल्केनो के इरप्शन हुआ था लास्ट ईयर 2020 में इन फिलीपींस. जो फिलीपींस कंट्री है वहां पर एक बड़ा सा वोल्केनिक इरप्शन हुआ था. ओके, द नेम वॉज ताल वोल्केनिक इरप्शन. बहुत बड़ा इरप्शन था एंड इनफैक्ट एक्चुअली इसमें अगर स्टडी करना हो, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन वॉल्केनोज यू कैन एक्चुअली मेक इट अ प्रोफेशन, यू कैन बिकम अ वॉल्केनोलॉजिस्ट. उसके लिए साइंस और ज्योग्राफी बहुत अच्छे से पढ़ना है एंड यू कैन एक्चुअली बिकम एन एक्सपर्ट. देर आर पीपल रिक्वायर्ड टू वर्क ऑन इट. सो दे स्टडी अबाउट वॉल्केनोज एंड दे गिव प्रेडिक्शंस कि अ पर्टिकुलर वॉल्केनो कैन इरप्ट एनी टाइम. तो फिलीपींस में जो वॉल्केनो इरप्शन हुआ था, ये इरप्शन हुआ 43 इयर्स के बाद. द लास्ट इरप्शन वाज इन 1977. तो आफ्टर 43 इयर्स इट इरप्टेड. इंडिया में एक ही वोल्केनो है, कहाँ पे? सर, अंडमान निकोबार की इधर ही है ना, बैरन आइलैंड. बैरन आइलैंड, वेरी गुड, क्या बात है. ओके, अंडमान निकोबार, उधर बैरन आइलैंड करके, देयर आर थ्री मोर देन 300 आइलैंड्स ओवर देयर. So one area is called barren island, जहाँ पे volcano है. It is supposed to be an active volcano, but it is not a cause of worry for us because वो completely uninhabited island है. There are no tribals living over there. So अगर वो erupt हुआ भी तो like it is not going to cause much damage. And geographically we know Andaman Nicobar isolated है कितना, correct? So it is not going to cause much damage. But India में वो एक ही नहीं था, वो भी आ गया. We are having a volcano also, correct? Then tsunami you said. What is a tsunami? Tsunami क्या होता है?
ओशन बेड से अर्थक्वेक आता है। यस, समंदर के अंदर या ओशंस के अंदर बड़ा सा अर्थक्वेक। ओके, तो यू कैन इमेजिन अ सी और एन ओशन, अमाउंट ऑफ वाटर प्रेजेंट इन इट, उतने बड़े गैलन्स एंड गैलन्स ऑफ वाटर, उसमें अगर झटका आ गया अर्थक्वेक, तो इमेजिन कितना बड़ा सी वेव आएगा। दैट इज अ सुनामी। रिसेंटली सुनामी कब आया था, कौन से ईयर में? 2004 दिसंबर था, वैसा वहां पे आया था, साउथ इंडिया में, इन द इंडियन ओशन एंड सराउंडिंग कंट्रीज वर आल्सो अफेक्टेड। ओके, श्रीलंका, म्यांमार, अपने अंडमान निकोबार अफेक्ट हो गए थे, मालदीव्स अफेक्ट हो गया था। ओके, सो दैट वाज अ ह्यूज सुनामी व्हिच हैपेंड। इंडिया में भी तमिलनाडु में से बहुत डैमेज हुआ। ओके, सो दैट सुनामी ओडिशा में भी हुआ था ना? सुनामी नहीं आया अभी तक। सुनामी इज अ वेरी बिग नहीं, मतलब न्यूज पर दिखा रहे थे वो सब घर जो नदी मतलब समुंदर के पास था ना, वो घर सब टूट गया था, वैसे सब दिखाया था। वो साइक्लोन के वजह से, इट वाज नॉट अ सुनामी। ओके, ओडिशा में साइक्लोन होता रहता है, बंगाल ओडिशा में, सो दैट वाज अ साइक्लोन व्हिच हैपेंड। साइक्लोन तो बहुत हुआ है, अभी 2019-20 में अगर देखेंगे तो एक के बाद एक चार चार पांच पांच साइक्लोन आके गए। बट सुनामी इज वंस इन अ टाइम इवेंट, समंदर के अंदर अर्थक्वेक होता है, सो दैट्स अ वेरी वेरी बिग डैमेज दैट हैपेंस। ओके, तो सुनामी, साइक्लोन, अर्थक्वेक, ओके, वॉल्केनिक इरप्शन, दीज आर ऑल नेचुरल डिजास्टर्स टू सम एक्सटेंट। इवन फॉरेस्ट फायर भी अगर होता है तो वो नेचुरल रीजन भी हो सकते हैं, कैलिफोर्निया जैसे ड्राई रीजन्स में। ओके, तो वहां पे फॉरेस्ट फायर इज अ कॉमन अकरेंस, बिकॉज बहुत ज्यादा गर्मी में हुआ था ना फॉरेस्ट फायर। करेक्ट, 2019 में ही हुआ है, अमेजोन में भी हुआ है, ऑस्ट्रेलिया में भी हुआ है, वाइल्ड फायर्स, and they were very dangerous, बहुत ज़्यादा loss हो गया वहाँ पे, बहुत ज़्यादा। okay, तो उसका man-made is also a reason and natural reason भी हो सकते हैं। okay, so why it can be a natural reason, because अगर बहुत ज़्यादा गर्मी हो गया and there are hot and dry winds, so trees के branches अगर एक दूसरे से टकरा गए गर्मी में, तो it can lead to sparks and that can lead to a fire. More completely natural reason. But how human beings can be a reason, when human beings visit such places and there has been a carelessness, कि कुछ जलता हुआ चीज वहाँ पे छोड़ दिया, सिगरेट वगैरह छोड़ देते हैं, that leads to fire. So such disasters can happen due to any reason. Okay? Then, what is a famine? Famine क्या होता है? Scarcity of food and water. Yes, very drought condition. Drought and famine साथ में होता है mostly. Drought मतलब complete absence of water या very less water available. So drought leads to famine, because पानी नहीं रहेगा तो crops नहीं grow होंगे, खाना नहीं मिलेगा, so that leads to severe shortage of food. इंडिया में सबसे ज्यादा famine लातूर में बहुत है ना वैसा? बहुत है, मराठवाड़ा region में बहुत ज्यादा problem है, गर्मी वगैरह आता है तो वहाँ famine आ जाता है, drought condition आ जाते हैं। ओके, इवन इन विदर्भ साइड ऑफ अवर कंट्री बहुत होते हैं यहाँ पे केसेस। एंड दूसरा अगर अपने कंट्री में बोला जाए तो दिस इज अ प्रॉब्लम इन द कच्छ एंड गुजरात रीजन, कच्छ एंड राजस्थान रीजन। ओके, राजस्थान नॉर्थ वेस्ट साइड में तो वैसे ही ये रेगिस्तान का बड़ा प्रॉब्लम है, देर इज ऑलवेज अ शॉर्टेज ऑफ वाटर, बट बिकॉज देर इज वेरी लेस रेनफॉल एंड ऑल, तो वहाँ पे फर्माइन एंड ड्रॉट भी होता रहता है, सो दैट इज अगेन बिग प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज ह्यूज लॉस ऑफ लाइफ। करेक्ट, वहाँ पे एनिमल्स वगैरह मर जाते हैं। ओके, लोगों को खाना नहीं मिलते हैं, सो दे आर ऑल अ बिग प्रॉब्लम। व्हाट डू यू मीन बाय डेजर्टिफिकेशन? डेजर्टिफिकेशन क्या होते हैं? नेम इटसेल्फ टेल्स यू, दिस इज अनदर इफेक्ट ऑफ द क्लाइमेट चेंज वी आर गोइंग थ्रू। Desertification means increase in the area under deserts. As of now, India mein desert region hai Rajasthan mein, and to some extent in Gujarat. We have the world's 7th largest desert in the country. Kaun sa desert hai apne country mein? Thar desert. Thar desert. Correct.
वो बीच पे राजस्थान भी में है क्या ना? थार डेजर्ट है अपने यहाँ पे, इंडिया में थार है, अदर कंट्रीज में है, यू हैव सहारा डेजर्ट, गोबी डेजर्ट, वो सब अलग अलग कंट्रीज में है, बट इंडिया में वी आर हैविंग थार डेजर्ट एंड दैट्स द सेवेंथ लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड. ओके, बट द थिंग इज अभी विंड पैटर्न्स वगैरह बदल रहे बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज एंड बिकॉज ऑफ दैट द विंड्स आर, सर, बोलो. वहां पे जो सोलार पार्क है उसका नाम भाटला है, राइट? हाँ, वो भाटला सोलर पार्क करके, दैट्स अ स्मॉल विलेज ओवर देयर. हाँ, ओके, इसका वहां दैट पे इज सोलर पार्क है, लार्जेस्ट. लार्जेस्ट सोलर पार्क, करेक्ट. हाँ वो अलग है, दैट इज नॉट अ डेजर्ट. डेजर्ट में वो गांव का नाम है वो. ओके, या गुड, यू रिमेम्बर्ड. सो डेजर्टिफिकेशन का मतलब है कि बिकॉज ऑफ द हॉट विंड्स विच आर ट्रांसपोर्टेड, सो जो रेगिस्तान का मिट्टी है वो बहुत तेज हवा के साथ उड़ के आते हैं एंड दैट इज इंक्रीजिंग द एरिया अंडर डेजर्ट. नाउ व्हेन यू से दैट राजस्थान हैज गॉट डेजर्ट, एवरी एरिया इन राजस्थान इज नॉट डेजर्ट. इफ यू कम टुवर्ड्स दिस यूपी साइड, ओके, अपना ढोलपुर है या फिर इवन टू सम एक्सटेंट उदयपुर या माउंट आबू रीजन, वहां पे डेजर्ट करके नहीं है. ओके, बट द डेजर्ट एरिया इज शिफ्टिंग टुवर्ड्स दिस साइड एंड ऐसा प्रेडिक्टेड है एनवायरमेंटलिस्ट का कि अगर ये ऐसे ही चलता रहा, हवा इस तरह आते रहेगा, तो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश विल ऑल्सो बिकम अ डेजर्ट. दैट इज कॉल्ड डेजर्टिफिकेशन. ओके, एंड देन अनदर बिग प्रॉब्लम दैट वी आर गोइंग थ्रू एज इट्स गिवन ओवर हियर, राइजिंग सी लेवल्स या राइजिंग ओशन लेवल्स. इसका क्या रीजन है? समंदर महासागर में पानी क्यों बढ़ रहे हैं? Who is adding water to the seas and oceans? ग्लेशियर्स. रेन्स हो रहे हैं हाँ, और ग्लेशियर्स पिघल. ग्लेशियर का मेल्टिंग, दैट इज द मेजर रीजन. एज वी सेड इन द बिगिनिंग, एज वी सेड इन द बिगिनिंग कि बहुत सारे ग्लेशियर्स है जो मेल्ट हो रहे हैं. ओके, सो व्हेन द ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग बिकॉज ऑफ द हाई टेम्परेचर और द ग्लोबल वार्मिंग, सो दे आर नथिंग बट एडिंग वॉटर टू दिस सीज एंड ओशंस. ओके, तो उसके वजह से ओशन एंड सी लेवल का राइज हो रहा है एंड इट इज राइजिंग बाय अ फ्यू मिलीमीटर टू फ्यू सेंटीमीटर एवरी ईयर. बट इतने बड़े ओशन का 1 सेंटीमीटर भी बढ़ना मतलब इट्स अ बिग अमाउंट विच इज एडेड टू दिस. तो समंदर का पानी लेवल अगर बढ़ेगा तो प्रॉब्लम क्या होगा उससे? वॉट कैन बी द इफेक्ट? लैंड अंदर जाएगा. यस, कोस्टल एरियाज, जितने भी कोस्टल एरियाज हैं, वी हैव इंडिया में 7,500 किलोमीटर से ज्यादा अपना कोस्टल एरिया, ऑल द वे स्टार्टिंग फ्रॉम गुजरात, पूरा साउथ इंडिया से लेकर ईस्ट में बंगाल तक, एंड ऑब्वियसली अवर आइलैंड्स. तो इतने सारे एरियाज अगर पानी बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, तो आइलैंड जैसे जो एरियाज है, छोटे छोटे आइलैंड, वो डूब जाएंगे ना. मालदीव जैसा का जो कंट्री है, छोटा सा जो आइलैंड नेशन है, डूब जाएगा. So that is a disaster. Okay, then you see in the second page of this textbook there are some disasters which are shown here. Ye first one dekho, what is this? What is this first picture showing you? A bridge is getting washed away. Haan, or a dam. Ye bhi Maharashtra mein hua tha recently. Okay. It's a bridge or a dam. It's a bridge. एक रोड 2019 में हुआ था ना. यस, महाड रिवर था आई थिंक, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. बहुत ज्यादा पानी बह के आ गया था एंड वहां पे रोड था. तो गोदावरी में भी हुआ था. गोदावरी में भी हुआ था. मोस्ट ऑफ द मेजर रिवर्स ऑफ आवर कंट्री, वहां पे डिजास्टर ये इवेंट्स होते ही है, स्पेशली इन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ आवर कंट्री. ओके, बंगाल बिहार साइड में अगर देखते हैं तो फ्लड्स होते ही है वहां पे. दामोदर रिवर है, ओके, ब्रह्मपुत्र रिवर है, तो वहां पे फ्लडिंग चलता रहता है बिकॉज दैट्स अ हैवी रेनफॉल रीजन. ओके, इसलिए जो दामोदर रिवर है ईस्ट में, दैट इज ऑल्सो नोन एज द सॉरो ऑफ बंगाल बिकॉज एवरी ईयर इट फ्लड्स. ओके, एंड बॉम्बे में तो सॉरो ही सॉरो है मानसून के टाइम पे. दिस सेकेंड पिक्चर शोज यू हियर, दिस इज अ वेरी कॉमन साइट इन एवरी मानसून सीजन. बट डू यू थिंक द रेनफॉल इज टू बी ब्लेम्ड फॉर दिस? ये डिजास्टर रेनफॉल की वजह से होता है क्या? नहीं. व्हाई? और इसमें क्या
टनल्स क्या उधर गंदा पानी क्या बोलते हैं जिधर स्टॉर्म बहता है, वाटर ड्रेन्स। आई नॉट गेटिंग। हाँ स्टॉर्म वाटर हाँ ड्रेन्स तो उसको क्लीन नहीं करते। क्लीन नहीं करते, उसमें कचरा जमा हो जाते हैं तो चोकअप हो जाते हैं, तो पानी को हाँ पाने का रास्ता नहीं देते। दैट मीन्स द मॉनसून और द रेन इज नॉट द प्रॉब्लम। बॉम्बे में जितना बारिश होना चाहिए हर साल प्रॉपरली अप्रोक्सीमेटली उतना बारिश तो होता ही है। दिस इज अ रीजन विच एक्सपीरियंसेस दैट अमाउंट ऑफ रेनफॉल, बट अवर इंफ्रास्ट्रक्चर इज नॉट सुटेबल फॉर इट, है ना। यहाँ के लोकल ट्रेन, वर्ल्ड में ऐसा कोई जगह नहीं रहेगा जहाँ पे लोकल ट्रेन पानी भी चलता हो, राइट। सो वी हैव अ रेडीमेड वाटर पार्क इन एवरी मॉनसून, है कि नहीं, राइट। तो दैट इज अ डिजास्टर। सो ऐसे टाइम पे लोग कैसे फंस जाते हैं, ओके। कितनी बार ऐसे लोगों को पानी में जंप मार के कहाँ कहाँ तक चल के जाना पड़ता है, उसमें एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। सम ड्रेनेज होल्स आर केप्ट ओपन सो पीपल ड्राउन इन दैट, ऐसा सब हुआ है ना केसेस। तो दैट्स अ बिग प्रॉब्लम, करेक्ट। एंड ये देखो ये क्या है, एक्सीडेंट, ट्रेन एक्सीडेंट, एक्सीडेंट, अ वेरी बैड ट्रेन एक्सीडेंट, क्रैश होते हैं। इसके भी बहुत सारे रीजंस हैं, करेक्ट। एक काम करते हैं, विल कंटिन्यू फ्रॉम हियर, डिस्कनेक्ट एंड जॉइन बैक अगेन, टाइम खत्म हो रहा है, ओके।